नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल मौर्य किचन हाउस में। आज हम बनाने जा रहे हैं अदरक वाली कड़क चाय। ये चाय बनाने के लिए एक पतीले लें, उसे थोड़ी गरम कर लें। गरम करने के बाद उसमें 1 गिलास दूध डाल लें। दूध मैंने सिर्फ दूध का ही चाय बनाया है। आप चाहें तो उसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही हम उसमें मिलाएंगे अदरक। हमने इसके लिए 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, जिसे हमने बारीक से कूट लिया। कूटने के बाद हम इसे दूध में मिला दिए। दूध में मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ी चाय पत्ती डाल लेंगे। चाय पत्ती आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। मैंने अपने अनुसार डाला है। आपको कड़क चाय पीनी है तो आप थोड़ी ज़्यादा चाय पत्ती भी मिला सकते हैं। फिर इसे थोड़ी देर बॉयल होने देंगे। बॉयल होने के बाद आप इसमें चीनी डाल लें। मैंने इसमें चीनी डाली है, 3 चम्मच चीनी मैंने डाली है। आप अपने अनुसार अपने जो आपको अगर मीठा पसंद है तो आप मीठी चाय बना सकते हैं, चीनी और डाल सकते हैं। इस बीच आप फ्लेम हाई मत कीजिए, मीडियम फ्लेम पे उसको बॉईल कीजिए। मीडियम फ्लेम पे ही बॉईल होने दीजिए उसको 5 मिनट तक, लगभग 5-10 मिनट। थोड़ी देर जब बॉईल हो जाए तो आप उसे छान लीजिए। छान करके आप इस अदरक वाली चाय के मज़े कोई स्नैक्स के साथ भी ले सकते हैं। अपने परिवार के साथ बैठें और इस कड़क अदरक वाली चाय के मज़े लें। थैंक यू दोस्तों। मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। आपको चाय कैसी लगी ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।